अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है फर्स्ट क्लास होंगे और अपनी स्टडीज को खूब दिल लगाकर कर रहे होंगे। आज हम कुछ चीजों के बारे में लर्न करते हैं। दुनिया में बहुत सारी चीजें हैं जो लाइव भी हैं और जो डेड हैं, जो कि लाइव नहीं है, जिंदा नहीं है। जो चीजें जिंदा हैं उनकी एक शेप है, उनका एक नाम है और उनकी एक आवाज है। लेकिन जो चीजें जिंदा नहीं है, हम उनकी शेप देखकर उनको एक नाम देते हैं और उनको एक आवाज देते हैं। चले, आज हम सबसे पहले एनिमल्स के बारे में लर्न करते हैं। ये क्या है? इसकी एक शेप है। कि क्या शेप है? ये व्हाइट कलर का है, इस पर लाइंस हैं। तो इसका नाम क्या है? इसकी शेप को देखेंगे तो इसका नाम क्या है? ज़ीब्रा। और इसकी एक आवाज भी है। क्या आवाज है? ये देखिए, ये इसकी आवाज है। तो जब भी हमें जू में ये देखेंगे, हम कहेंगे ये ज़ीब्रा है, क्योंकि इसकी शक्ल ऐसी है। ओके, जो भी चीज है उसकी तीन चीजें लर्न करनी है। नेम, शेप, आवाज, साउंड। लाइक मी, मेरा नाम शमसा है। मैं इस तरह की हूँ और मेरी आवाज ऐसी है। हर चीज की तीन चीजें, हर चीज के पास तीन चीजें होती हैं। नेम, शेप एंड साउंड। ओके, ये क्या है? ये तो लॉइन है। हम जू में देखेंगे, जो इस कलर का, येलो कलर का होगा और उस पर उसकी गर्दन पे बाल होंगे, बबर शेर हम उसको कहेंगे। तो बबर शेर है, ये लाइन है। इस शक्ल का एनिमल होगा तो वो लाइन होगा और उसकी आवाज कैसी होगी? ऐसी। गुड। ये क्या है? ये तो डॉग है। इसकी ऐसी शक्ल है तो हमें पता चल जाएगा, ऐसी शक्ल देख के हमें पता चलेगा कि ये तो, इसका नाम क्या है? डॉग। और ये कैसे बोलता है? ऐसे। गुड। अब हमने जू में देखा, तो हमने जब इसको देखा तो हमने कहा इसकी तो ऐसी शेप है, इसकी सूंड है, इसके बड़े बड़े कान है, छोटी सी टेल है। ये क्या है? हाँ जी, इसका नाम है एलिफेंट। और इसकी आवाज कैसी है? ये ऐसी इसकी आवाज है। ये क्या है? काओ। गुड। कैसे पता चला? हमने इसकी शेप देखी, इसकी लंबी सी टेल है, कान छोटे छोटे से हैं। तो हमें इसकी शेप देख, ऐसी शेप होगी तो ये काऊ होगी, गाय है। और इसकी आवाज कैसी है? ऐसी। गुड। ये क्या है? ये है हॉर्स। क्या है? घोड़ा। क्यों घोड़ा है? क्योंकि हमें पता है इस शक्ल का कोई एनिमल होगा तो उसकी, वो उसको घोड़ा है, उसको घोड़ा कहेंगे। और उसकी एक आवाज है। हम अगर आवाज भी सुन लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि ये कौन सा एनिमल है। ये घोड़ा है। ओके, ये क्या है? ये तो, उसकी शक्ल ऐसे मोटा सा है और छोटे छोटे कान हैं, दांत भी इसके बड़े बड़े हैं। ऐसी शेप वाला तो क्या होता है? रीछ। बियर। यस, ये तो बियर है। इसकी आवाज कैसी है? इसकी शेप ऐसी है। इसका नाम बियर है, रीछ है। बियर। और इसकी साउंड कैसी है? ऐसी। गुड। ये क्या है? ये तो है डियर। गुड। पतली पतली टांगे हैं, छोटे छोटे कान हैं। तो हमें ऐसा एनिमल हम देखेंगे, इस पर स्पॉट भी हैं छोटे छोटे, तो हम कहेंगे ये तो डियर है, हिरन है। गुड। ये कैसे बोलता है? इसकी कैसी साउंड है? ऐसी। गुड। ये क्या चीज है? ये तो येलो कलर का कोई एनिमल है जिस पर ब्लैक कलर की लाइंस है। जो इस तरह का एनिमल होता है, देखने में लगे, उसको हम क्या कहेंगे? यस, टाइगर। और इसकी आवाज कैसी होती है? ऐसी। तो हर एनिमल की एक शेप है, एक उसका नाम है और एक उसकी आवाज है। गुड। आज हमने एनिमल्स के बारे में इतना कुछ लर्न कर लिया। अब आपने, नेक्स्ट टाइम हम अल्फाबेट्स के बारे में लर्न करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज, बाय बाय।